हेलो गाइस, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। मैं हूं विशाल वर्मा और आज हम अपनी N150 की वाइब्रेशन टेस्ट करने वाले हैं इस वीडियो में। तो लास्ट तक बने रहेगा इस वीडियो में ताकि आपको पता लग सके कि इसमें कितनी वाइब्रेशंस होती हैं यदि हम चेक करते हैं। सो बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर ये डिस्पोजल ग्लास रखा हुआ है जिसके अंदर हमने पानी रखा हुआ है। देख सकते हैं कुछ इतना पानी है, तो यहाँ पर रख देते हैं इसे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अच्छे से ये स्टिल हो चुका है और अभी जैसे हमारी N150 बंद है तो मैं इसको स्टार्ट करता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर हमारी ये नंबर प्लेट भी आ चुकी है। आप इसकी वीडियो देखना चाहे तो आई बटन में ऊपर लिंक मिल जाएगा। और उसके बाद हमने फर्स्ट सर्विस भी करवा ली है, उसका भी आपको आई बटन में ऊपर लिंक मिल रहा होगा। आप देख सकते हैं जाके कि पल्सर N150 की हमारी कितनी कॉस्ट आई है, सर्विस की क्या क्या इसमें चेंज हुआ है, तो उसे आप आई बटन में वीडियो पर क्लिक करके देख सकते हैं। तो अब सर्विस के बाद हम आज पहले इसकी वाइब्रेशन टेस्ट करने वाले हैं, तो वीडियो में बने रहिए। तो यहाँ पर स्टार्ट करते हैं अपनी बाइक को। तो अभी सेल्फ दबाता हूँ मैं। तो यहाँ पर ऑन हो चुकी है। देख सकते हैं, देखिए इनिशियल में कितना ये आरपीएम यहाँ पर आप देख सकते हैं कितना है। यहाँ पर लगभग 1500 आरपीएम पे है हमारी बाइक। और यहाँ पर आप वाइब्रेशंस देख सकते हैं वाटर में, बिल्कुल हल्के हल्के से वाइब्रेशंस है। अभी भी हम यहाँ पे 2000 तक रैव करके देखते हैं। 3000, चलिए थोड़ा सा करते हैं। देखिए 4000 तक मैं कर रहा हूँ, बहुत ही कम। तो देखा आपने, यहाँ पर हमने 4000 तक यहाँ पर आरपीएम ले गए और यहाँ पर बिल्कुल ही कम वाइब्रेशन है अभी तक तो। और यहीं पे हम और थोड़ा आरपीएम बढ़ा देते हैं इसका। यहाँ पर देख सकते हैं तो अभी आपने देखा हम 6000 तक आरपीएम इसका ले चुके हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं बिल्कुल ही कम वाइब्रेशंस थी यहाँ पे भी। चलिए इसको थोड़ा बढ़ाते हैं और 7000 आरपीएम तक लेके चलते हैं। तो देख सकते हैं लगभग हम दोस्तों यहाँ पर इसमें हमने अभी 7000 से 8000 आरपीएम तक किया गाड़ी को। और यहाँ पर देख सकते हैं बिल्कुल भी वाइब्रेशंस नहीं है और गिलास भी थोड़ा ज़्यादा हिला है, बस नीचे की तरफ नहीं हुआ है। तो थोड़ा इसको थोड़ा सा ऐसे करते हैं, अभी करके देखते हैं। तो देख सकते हैं हमने 8000 आरपीएम तक किया, फिर भी हमारा ग्लास यहाँ पे स्टिल टिका हुआ है। तो देख सकते हैं कितनी ज़्यादा वाइब्रेशंस नहीं है इसमें, बहुत ही कम वाइब्रेशंस मिलती हैं पल्सर N150 में आपको। बजाज ने इसके इंजन को इतना रिफाइंड किया है, इसके पार्ट्स भी इतने रिफाइंड और अच्छे से फिटमेंट में है ताकि आपको वाइब्रेशंस कहीं पे भी नहीं मिलने वाली। तो देख सकते हैं कितनी अच्छे तरीके से इसमें वाइब्रेशंस कहीं पे भी आपको दिखाई नहीं दी। और आप देख ही सकते हैं लाइव टेस्ट हमारा आज का। सर ये बंद कर देते हैं। सो दोस्तों अभी आपने देखा कि हमने लाइव टेस्ट करके दिखाया आपको वाइब्रेशंस का पल्सर N150 में। तो बहुत ही कम वाइब्रेशंस आती हैं इसमें। बजाज की तरफ से बहुत ही अच्छा रिफाइंड इंजन मिलता है आपको। ये बिल्कुल न्यू इंजन है जिसको P150 के इंजन को रिफाइंड करके इसमें डाला गया। तो कैसी लगी आपको N150 की वाइब्रेशन टेस्ट की ये वीडियो, हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसी ही शानदार वीडियोस के लिए हमारे चैनल को। और बेल आइकन को जरूर से ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा ताकि हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। तो ये वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।